60 सेकंड के अंदर समझते हैं सैमसंग न्यू 7 सीरीज 12 kg फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन के बारे में। तो मॉडल अगर मैं दिखाता हूँ यहाँ पे, ये आपका 12 kg का फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन, ये आपका 7 सीरीज का वॉशिंग मशीन है। इसका जो डिज़ाइन की अगर बात करता हूँ तो ये आपको BS डिज़ाइन के साथ आता है। जैसा कि देख सकते हो इसका फ्लैट डिज़ाइन इसको लुक को ब्यूटीफुल लुक देता है। जैसा देख सकते हो यहाँ पे ये वॉशिंग मशीन आपका AI कंट्रोल पैनल के साथ आता है। तो जैसा कि देख सकते हैं इसके जो कंट्रोल है काफ़ी सिंपल एंड इंट्यूटिव है। तो ये आपके यूजर्स के बेसिस पे आपके यूजर्स हैबिट को लर्न करके ये साइकिल खुद ही क्या करता है, सजेस्ट करता है, रिकमेंड करता है। तो आपका अपना फेवरेट साइकिल ढूंढने में ये रहा इसका डिस्पेंसर, जहाँ पे आप डिटर्जेंट डालेंगे। इस वॉशिंग मशीन में आपको मिलती हैं एक्सक्लूसिव फीचर्स जैसे इको बबल, ये आपका AI कंट्रोल मशीन है तो इसे वाईफाई से कंट्रोल कर सकते हैं। इसमें हाइजीन स्टीम, क्विक ड्राइव, सुपर स्पीड जैसे फीचर्स मिल जाती हैं। ये वॉशिंग मशीन आपको 2 साल का कंप्लीट एंड 20 साल का मोटर वारंटी देता है। अगर आप इनसाइड से अगर मैं दिखाता हूँ यहाँ पे देख सकते हैं तो ये आपको काफ़ी स्पेसियस देखने को मिलती है। बिगर लॉन्ड्री लोड आप लोड कर सकते हैं यहाँ पे। थैंक यू।